हमें अभी निकलना होगा। थैंक्स मेरे दोस्त। घर चले। तुझे बीच में नहीं बढ़ना चाहिए था। हाँ, क्या करूं, आदत से मजबूर हूं ना। यहां से बाहर नहीं जाने दूंगा तुझे। मेरी बात मान लेनी चाहिए थी एंटमैन। घर वापस चले जाना चाहिए था। तू अपनी बेटी से दोबारा मिल सकता था। तुझे लगा कि तू मुझसे जीत जाएगा? भले ही हार जाऊं, मगर तुझे जीतने नहीं दूंगा।